प्यारे दोस्तों नमस्कार। अगर आप खांसी से परेशान हैं तो उसके लिए यह घरेलू नुस्खा बहुत ही उपयोगी और कारगर सिद्ध होगा। दोस्तों करना क्या है, आपको 2 फूल वाली लौंग लेना है और 2 हरी मिर्च ले लेना है। दोनों को अच्छी तरह से जलाकर बानी कर देना है, एकदम कोयला जैसा पाउडर कर देना है। एक कटोरी में ये दोनों पाउडर को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और उसमें आपको ऊपर से मिलाना है अदरक का 2 बूंद रस और फिर उसमें आप शहद मिला लें। दोनों को अच्छी तरह से मिक्स कर प्रयोग करें। इसे स्टोर नहीं करना है, प्रतिदिन प्रयोग करना है, आपकी खांसी गायब हो जाएंगे। अगर बच्चे हैं उनके स्वाद अदरक को अच्छा नहीं लगता है तो अदरक का रस नहीं मिला सकते।